हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 8 का अध्याय 1, उठो धरा के वीर सपूतों, कविता। तो आज हम क्या करेंगे? कविता। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। तो बच्चों, आप ये चित्र देख पा रहे हैं, इसमें क्या हो रहा है? जैसे कि फूल खिल रहे हैं, तितलियां उड़ रही हैं, भिनभिना रही हैं, चिड़िया आपस में बातें कर रही हैं या शायद कोई गाना गा रही हैं, सूरज उग रहा है और पानी जो है लगातार बह रहा है। यानी कि हम सबको इस प्रकृति के चित्र को देखने से क्या पता चलता है कि हर चीज जो है हो रही है। रोज नया सूरज उगता है, पानी निरंतर बढ़ता है और जो हमारे प्रकृति में जीव जंतु हैं वो भी हमें यही संदेश देते हैं कि हमें जो है लगातार आगे बढ़ना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए और इस दुनिया का फिर से नव निर्माण करना चाहिए, जिससे ये दुनिया और भी खूबसूरत हो जाए। प्रकृति द्वारा हमें किस प्रकार नव चेतना का संदेश प्रतिदिन दिया जाता है? कक्षा में बच्चों से इस विषय पर टिप्पणी अध्ययन पूर्व करवाएं। कविता परिचय, पोयम प्रीव्यू। स्वयं में नई चेतना व जागृति भरकर नवयुग में नवराष्ट्र का निर्माण करना। यानी कि हम क्या सीखेंगे इस कविता में कि अपने अंदर नई चेतना, नई जागृति भरकर हमें एक नव युग का यानी कि नए युग का निर्माण करना है। कैसे? अपने अंदर एक नई चेतना, नए डिजायर्स भरकर, नई जागृति यानी कि ज्ञान की जागृति हो, हम लोगों के अंदर बहुत अच्छी पॉजिटिविटी जागृति हो, एनर्जी हो, उसी से हम नव युग की निर्माण कर सकते हैं। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। धरा, सपूतों, पुनः, अवलोकन, मुरझे, सुमनों। उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो, जन जन के जीवन में फिर से नव स्फूर्ति, नव प्राण भरो। तो बच्चों, कविता की लाइनें क्या कहती हैं कि उठो धरा के अमर सपूतों। अमर सपूत कौन है? हम सभी जो हैं अमर सपूत हैं। पुनः नया निर्माण करो, यानी कि फिर से नया निर्माण करो, जन जन के जीवन में फिर से नव स्फूर्ति, नव प्राण भरो। यानी कि हर जन जन के जीवन में जो है नए प्राण भरो, नई स्फूर्ति भरो। नया प्रातः है, नई बात है, नई किरण है, ज्योति नई, नई उमंगे, नई तरंगे, नई आस है, सांस नई। तो बच्चों, क्या है? नई सुबह है, नई बात है, नई किरण है और ज्योति भी नई है, नई उमंग है और नई तरंगे हैं और नई हमारी आस है और नई हमारी सांस है। युग युग के मुरझे सुमनों में नई नई मुस्कान भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। युग युग से यानी कि जो सुमन यानी कि फूल मुरझा गए हैं, उनमें नई मुस्कान भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, फिर से नया निर्माण करो। डाल डाल पर बैठ विहग कुछ नए स्वरों में गाते हैं, गुन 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 करते भौरे मस्त उधर मंडराते हैं। डाल डाल पे कौन गाता है नए स्वर में? डाल डाल पर पक्षी जो है वो नए नए स्वर में गाते हैं और गुन गुन करके भंवरे भी इधर उधर मंडराते हैं। नवयुग की नूतन वीणा में नया राग नव गान भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। तो नए युग की जो नई वीणा है उसमें नए राग भरो, नए गीत भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, फिर से नया निर्माण करो। कली कली खिल रही इधर, वह फूल फूल मुस्काया है, धरती माँ की आज हो रही नई सुनहरी काया है। तो बच्चों, कली कली क्या हो रही है? कली कली खिल रही है और फूल बनके मुस्का रही है। और धरती माँ क्या है? धरती माँ की काया जो है बहुत ही सुनहरी होती जा रही है। नूतन मंगलमय ध्वनियों से गुंजित जग उद्यान करो, उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। यानी कि नए मंगलमय ध्वनियों से आपको क्या है? हर जगह गूंजना है, उद्यानों में गूंजना है और उठो धरा के अमर सपूतों, फिर से नया निर्माण करो। सरस्वती का पावन मंदिर, शुभ संपत्ति तुम्हारी है, तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है। तो सरस्वती का जो है वो बहुत ही पावन मंदिर है और वो सब क्या है? वो सारी ही संपत्ति हमारी है और हम में से जो हर बालक जो है इसी का पुजारी है, इसी का रक्षक है। सत सत दीपक जला ज्ञान के नव युग का आह्वान करो, उठो धरा के अमर सपूतों,
पुनः नया निर्माण करो, यानी कि 100 दिए जलाओ और नव युग का जो है आगमन करो, शुरुआत करो, उठो धरा के अमर सपूतों, फिर से नया निर्माण करो। तो बच्चों, इस कविता को लिखा है द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी ने। कविता का सारांश, समरी ऑफ द पोएम। The poem calls upon the immortal sons of the earth to rise and rebuild with new energy. It speaks of a new dawn filled with hopes and vitality. It encourages creating a new era with zeal. The poet envisions a world where nature sings new songs and every child protect knowledge, represented by Saraswati. The poem ends with a call, a light countless lamps of knowledge and here light a new age. तो बच्चों, हमने इस पोएम में क्या देखा कि अपने ज्ञान से, अपनी पॉजिटिविटी से आपको क्या करना है, नवयुग का निर्माण करना है और हर जगह मतलब 100 दिए जला के हर जगह जो है नवयुग की शुरुआत करनी है। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। आह्वान, आमंत्रित करना, टू इनवाइट, निर्माण, रचना, क्रिएशन। अमर, जो कभी न मरे, इमॉर्टल, नूतन, नया, न्यू, स्फूर्ति, उमंग, एंथुसियाज्म, नवयुग, नया युग, न्यू एरा। उच्चारण करें प्रोनाउंस। मंगलमय, संपत्ति, ध्वनियों, पुनः, उमंग। विहग, गूंजित। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए, स्पीकिंग स्किल्स, यानी हमें क्या करना है, बोलकर उत्तर देने हैं। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर द गिवन क्वेश्चन। क, प्रस्तुत कविता में पक्षी क्या कर रहे हैं? प्रस्तुत कविता में पक्षी नया स्वर गा रहे हैं। ख, कवि ने किसे संबोधित किया है? कवि ने इस कविता को देश के सपूतों को संबोधित किया है। ग, नवयुग की नूतन वीणा में कवि क्या भरने को कह रहे हैं? नवयुग की नूतन वीणा में कवि नया राग और नया गान भरने को कह रहे हैं। जरा लिखिए, राइटिंग स्किल्स, यानी हमें लिखकर उत्तर देने हैं। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स टू द गिवन क्वेश्चन। क, धरती माता की काया कैसी हो रही है? धरती माता की काया सुनहरी हो रही है। ख, कवि संसार रूपी बगीचे को किस प्रकार गूंजित करने को कह रहे हैं? कवि संसार रूपी बगीचे को मंगलमय ध्वनियों से गूंजित करने को कह रहे हैं। ग, कवि धरती के वीर सपूतों को उठने के लिए क्यों कह रहे हैं? कवि धरती के वीर सपूतों को उठने के लिए इसलिए कह रहे हैं ताकि वह नवयुग का निर्माण कर सके। ख, कविता का केंद्रीय भाव क्या है? इस कविता में कवि देशवासियों से कहना चाहते हैं कि ये देश अब आजाद हो चुका है, स्वतंत्र है और अब इन्हें ही, यानी कि हमें ही इस देश का नव निर्माण करना है। इसमें नए प्राण फूंकने हैं, विकास के नए रास्ते ढूंढने हैं और जो इस देश के सपूत हैं उन्हीं को, इस देश को नवयुग की ओर लेके जाना है। यही इस कविता का केंद्रित भाव है। प्रश्न 3, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। मार्क द करेक्ट ऑप्शन विद राइट। क, कवि ने नई नई मुस्कान भरने के लिए कहा है। मुरझाए फूलों से, भौरों से, पक्षी से या सभी से? सभी से। ख, प्रस्तुत कविता के रचयिता कौन है? भगवती प्रसाद वाजपेयी, निराला, रामधारी सिंह दिनकर या द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी? द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। ग, कवि ने नया राग और नवगान किसमें भरने को कहा है? नूतन वीणा में, छोटी टोकरी में, गहरे सागर में, बांसुरी में? तो नूतन वीणा में। प्रश्न 4, सही मिलान कीजिए। मैच द करेक्ट पेयर्स। क, अमर, सपूतों। ख, सुमन, मुस्कान। ग, विहग, स्वर। घ, वीणा, राग। प्रश्न 5, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स विद द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों, यहाँ पे वर्ड्स दे रखे हैं और यहाँ पे इनकम्प्लीट सेंटेंस है। आप कविता में ढूंढेंगे और इन वर्ड्स को फिल करेंगे इसमें। जैसे क, डाल पर बैठे पक्षी नए डैश में गाते हैं, स्वर। तो बच्चों, इसी तरह आप बाकी भी लिखेंगे।
प्रश्न 6, कविता की अधूरी पंक्तियों को पूरा कीजिए। कंप्लीट द इनकम्प्लीट लाइंस ऑफ द पोएम। तो बच्चों, आपको यहाँ पे इनकम्प्लीट लाइंस दे रखी हैं, आप पोएम में इन्हें ढूंढेंगे और इन्हें कंप्लीट करेंगे। प्रश्न 7, दिए गए शब्दों से वाक्य प्रयोग कीजिए। यूज द गिवन वर्ड्स इन सेंटेंसेस। तो बच्चों, यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, आपको क्या करने हैं, इनको सेंटेंस में प्रयोग करना है, यूज करना है। जैसे क, संपत्ति, तो आप लिख सकते हैं उसने कड़ी मेहनत करके अत्यधिक संपत्ति अर्जित की है। तो बच्चों, इसी तरह आप बाकी भी जो शब्द हैं इनका वाक्य प्रयोग करेंगे। जरा सोचिए, क्रिटिकल थिंकिंग। प्रश्न 8, संपूर्ण भारत में ज्ञान की देवी मां सरस्वती के जन्म दिवस को बसंत पंचमी के उत्सव रूप में मनाया जाता है। प्रत्येक जन मां सरस्वती की आराधना कर क्या आशीर्वाद मांगना चाहेंगे, अपने शब्दों में अभिव्यक्त कीजिए। Across India, the birth anniversary of the goddess of knowledge, Ma Saraswati, is celebrated as the festival of Basant Panchami. What blessing would you ask for by worshipping Ma Saraswati? Express in your own words. तो बच्चों, आपको क्या बताना है, हम जो माँ सरस्वती की पूजा करते हैं बसंत पंचमी के दिन, उस दिन आप माँ सरस्वती से क्या मांगते हैं। आपको सोचना है कि आपको क्या चाहिए, आप क्या मांगोगे उनसे, और अपने वर्ड्स में यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। प्रश्न 9, क्या धर्म एवं जाति के आधार पर देश में नव निर्माण संभव है? कक्षा में चर्चा कर अपनी सहमति असहमति को कारण सहित प्रस्तुत कीजिए। Is it possible for the country to be rebuilt based on religion and caste? Discuss in class and present your agreement and disagreement with reason. तो बच्चों, आपको अपनी सहमति और असहमति का रीजन बताना है किस चीज पे, कि क्या धर्म और जो जाति होती है इन दोनों को आधार बनाकर हम एक नया युग जो है वो निर्माण कर सकते हैं। आपको सोचना है और बताना है। जरा भाषा पर गौर कीजिए। लैंग्वेज स्किल्स। प्रश्न 10, दिए गए शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। राइट द संस्कृत फॉर्म ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों, हमें यहाँ वर्ड्स दे रखे हैं और हमें इनके क्या बताने हैं, तत्सम रूप। जैसे क, नूतन, तो नूतन का नूतन होगा। ख, भगत, तो ये होगा भक्त। ग, आस, आशा। घ, उमंग, उमंग ही रहेगा। ड़, सपूत, सुपुत्र। प्रश्न 11, अशुद्ध शब्दों को शुद्ध कर पुनः लिखिए। करेक्ट द इनकरेक्ट वर्ड्स एंड रीराइट देम। तो बच्चों, यहाँ पे जो है शब्द दे रखे हैं वो अशुद्ध हैं, हमें इन्हें शुद्ध करके लिखना है। क, ज्ञान, ज्ञान। उद्यान, उद्यान। स्फूर्ति, स्फूर्ति। स्फूर्ति। घ, निर्माण, निर्माण। प्रश्न 12, दिए गए शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए। टू द संधि विच्छेद कंपाउंड वर्ड सेपरेशन ऑफ द गिवन वर्ड। तो हमें क्या करना है, संधि विच्छेद। जैसे क, निसंकोच, तो ये होगा निस प्लस संकोच। तो बच्चों, इसी तरह आप बाकी भी शब्दों का संधि विच्छेद करेंगे। प्रश्न 13, दिए गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बनाइए। क्रिएट अ सिंगल वर्ड ऑफ द गिवन मल्टीपल वर्ड्स। तो हमें क्या करना है, इन वाक्यों के लिए एक शब्द बनाना है। क, जो नया हो, तो नवागंतुक।
ख, जो देखने योग्य हो, दर्शनीय। ग, शक्ति के अनुसार, यथाशक्ति। घ, जो देखा ना जा सके, अदृश्य। प्रश्न 14, दिए गए शब्दों में लगे कारक चिन्हों के आधार पर वचन बदलो। चेंज द नंबर बेस्ड ऑफ द केस मार्कर्स इन द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या बताना है बच्चों, इसमें जो कारक चिन्ह हैं इनके आधार पर हमें इन शब्दों के वचन बदलने हैं। जैसे क, फूल को, फूलों को। ख, देव से, देवों से। ग, उमंग पर, उमंगों पर। घ, धरा के, धराओं के। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए, क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 15, प्रस्तुत कविता का केंद्रित भाव अपने शब्दों में लिखिए। राइट द सेंट्रल थीम ऑफ द गिवन पोएम इन योर ओन वर्ड्स। तो बच्चों, हमने पोएम पढ़ी और हमने उसमें जाना कि कवि क्या कहना चाहता है और किससे कहना चाहता है और क्या इस देश का चाहता है। आप उसको समझेंगे और अपने शब्दों में लिखेंगे। प्रश्न 16, प्रस्तुत कविता के कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी के विषय में जानकारी एकत्रित कर 10 पंक्तियां लिखिए। कलेक्ट इंफॉर्मेशन अबाउट द पोएट द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी एंड राइट 10 लाइन्स अबाउट हिम। तो बच्चों, आपको क्या करना है, इस कविता के जो राइटर हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी के बारे में आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है और उसके बाद 10 लाइन्स उनके बारे में लिखनी है। तो बच्चों, इसी के साथ हुआ आपका ये पार्ट पूरा। मिलते हैं अगले क्लास में।